بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. سامعین محترم, سورہ بقرہ, سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 204 سے آج ہم اپنی گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں. رب ذوالجلال کے اس پاک کلام میں ہماری زندگی کے معاملات, ہمارے مختلف قسم کے کردار اور ہم سے سرزد ہونے والے مختلف قسم کی اعمال کی نشاندہی کی جاتی ہے, اور ان میں سے جو اچھے کام ہیں انہیں بتایا جاتا ہے کہ یہ اچھے ہیں, اور جو غلط کام ہیں ان کے بارے میں خبر دی جاتی ہے کہ یہ غلط ہیں, اور پھر تنبیہ کی جاتی ہے کہ اچھے کاموں کو بڑھاؤ اور غلط کاموں سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ قرآن مجید کا بنیادی مقصد ہے, منشا ہے. اسی نسبت سے آج کی ہم آیات جو پڑھ رہے ہیں, اس میں رب ذوالجلال نے انسانی دنیا کے ایک خاص کردار کی طرف توجہ دلائی ہے, اور یہ کردار ہمارے معاشرے میں, انسانی معاشرے میں کسی بھی شخص میں پیدا ہو سکتا ہے, کسی بھی شخص میں. وہ چاہے کسی چھوٹے مقام پر رہتا ہو, چھوٹی سی ذمہ داری اس کے پاس ہو, یا کسی بہت بڑی ذمہ داری پر وہ فائز ہو, دونوں کے حوالے سے ان تمام صورتوں کو بیان کیا گیا ہے, اس کردار کو پیش کیا گیا ہے. رب ذوالجلال نے فرمایا ومن الناس, لوگوں میں سے کوئی ایسا بھی آپ کو ملے گا, من یعجبک قولہ فی الحیاۃ الدنیا, کہ دنیا کی زندگی میں جب تم ان کی باتیں سنو گے یا اس کی باتیں سنو گے تو تمہیں اس کی باتیں بہت اچھی لگیں گی, بہت بھلی لگیں گی. ویشہد اللہ علی ما فی قلبہ, اور وہ بھی جب تمہارے سامنے بات کرے گا تو اللہ کی قسمیں کھا کر یہ کہے گا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں, میں تمہارا بدخواہ نہیں ہوں, میں تمہارے بارے میں صحیح سوچتا ہوں, میری نیت ٹھیک ہے, میں بالکل تمہارا بھلا چاہتا ہوں. قسمیں کھا کر اس بات کا اظہار کرے گا اور تمہیں اس بات پر آمادہ کرے گا کہ تم اس کی بات مان لو, باتیں بھی بڑی خوبصورت کرے گا. اور یہ شخص کسی ایک بندے کا نام نہیں ہے بلکہ ایک کردار کا نام ہے. یہ کردار اگر کسی مسجد اور محراب کے فرد کی صورت میں اسے دیکھا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ساری مساجد میں رسول اللہ کے ممبر پر بیٹھنے والے, اللہ کے نام پر گدی نشینی اختیار کرنے والے جب بات کرتے ہیں تو بڑی خوبصورت بات کرتے ہیں, اللہ رسول کی بات کرتے ہیں, حلال حرام کی بات کرتے ہیں, لیکن جب ان کا ذاتی کردار دیکھا جاتا ہے, جب وہ اس مسجد سے نکلتے ہیں, اس ممبر سے اٹھتے ہیں, اس گدی نشینی کے محفل سے باہر جاتے ہیں, تو ان کا ایک دوسرا رخ دکھائی دیتا ہے, ان کے معاملات بالکل مختلف دکھائی دیتے ہیں. وہ اللہ کے نافرمان دکھائی دیتے ہیں, اللہ کی مخلوق کے ساتھ بسلوکی کرنے والے دکھائی دیتے ہیں. یہی صورتحال ایک سیاسی لیڈر کی بھی ہو سکتی ہے کہ مجمع عام میں, جلسہ عام میں بڑی بھرپور دھواں دھار تقریر کرتا ہے کہ میں عوام کا خادم ہوں, میں تمہاری بھلائی کے لیے کروں گا, یہ کروں گا, وہ کروں گا, مجھ پر اعتماد کرو, میں تمہیں میں سے ہوں, بڑی لچھے دار خوبصورت مؤثر گفتگو وہ کرے گا اور لوگ کہیں گے کہ واہ واہ کیا بات ہے, کیا اچھی بات کرتا ہے, اور وہ اپنی بات کو منوانے کے لیے اور سننے والوں کو یقین دلانے کے لیے اللہ کی قسمیں کھا کر کے کہے گا کہ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں. اور جب وہ جلسے سے باہر جائے گا
या जब कभी उसे इख्तदार मिल जाएगा तो फिर वो क्या करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी तरफ इशारा किया, वो हम बाद में आ रहे हैं, वो भी उसका किरदार है। यही सूरत हाल मुख्तलिफ अफराद के हवाले से, चाहे वो किसी वजारत के कलमदान का रखने वाला है, कोई वज़ीर है, कोई मुशीर है, किसी इलाके का सरबराह है, किसी इलाके का ज़िम्मेदार है, वो पुलिस ऑफिसर है, वो फ़ौज का ऑफिसर है, वो किसी दफ्तर का सरबराह है, किसी इदारे का सरबराह है, तमाम लोगों को कहीं ना कहीं अपने मातहत अफराद के साथ गुफ्तगू करने का मौका मिलता ही रहता है। किसी मीटिंग में, किसी इज्तिमा में, किसी बड़े भरपूर जलसे में उसे इस बात की गुफ्तगू यानी गुफ्तगू करने का उसे मौका मिलता ही रहता है। अल्लाह ने उस किरदार की तरफ निशानदही फरमाई कि लोगों तुम देखोगे दुनिया की ज़िंदगी में ऐसे भी होंगे कि जिनकी बातें सुनोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, और मुअस्सिर बात करने वाला अल्लाह की कस्में खा खा कर कहेगा कि वो तुम्हारा खैर खा है, जबकि अल्लाह फरमाते हैं कि वह हुआ अलद्दुल खिसाम, ऐ लोगों जान लो कि वो तुम्हारा सबसे बुरा दुश्मन है, वो सबसे बुरा दुश्मन है, उससे ज़्यादा नुकसान तुम्हें दुश्मनों से भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि असल नुकसान का बायस वही दुश्मन होगा। ये बात क्यों कही गई? इस वजह से कही गई कि दुश्मन बिल्कुल नुमाया होकर दिखाई देता है और सुनने वाले देखने वाले उसे पहचानते हैं कि ये हमारा दुश्मन है, और फिर उससे वो खबरदार होते हुए बचने की कोशिश करते हैं, उसकी चालों में नहीं आते, उससे दूर रहने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये तो घर के अंदर रहने वाला है, दफ्तर के अंदर काम करने वाला है, इदारे का सरबराह है, मुल्क का कोई ना कोई जिम्मेदार है, जमात का लीडर है, इसको तो पहचानना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो तो घर के अंदर का फ़र्द है, और वो जब इस तरह की बात करेगा तो उसको पहचानना बाज़ुकात मुश्किल हो जाता है। अल्लाह फरमाते हैं कि वो तुम्हारा बहुत ही पक्का और दुश्मनों में से सबसे बुरा दुश्मन है। सबूत क्या है? कैसे पता चले कि वो वाकई दुश्मन है? सिर्फ ये कह देना तो काफ़ी नहीं है कि ये लच्छेदार गुफ्तगू करने वाला तुम्हारा दुश्मन है। रब्बे ज़ुलजलाल ने उसकी एक निशानी बताई है, निशानी फरमाई है कि वाइज़ा तवल्ला, इसके दो माने बयान किए गए हैं। इज़ा तवल्ला का माना है कि जब वो इख्तदार संभालता है, इख्तियार संभालता है, और दूसरा इज़ा तवल्ला का माना है कि जब वो गुफ्तगू करके उस मजलिस से जाता है बाहर और अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होता है। वाइज़ा तवल्ला, फिर वो क्या करता है? सआफिल अर्दि लियुफसिद फीहा, तो वो ज़मीन में फसाद मचाना शुरू कर देता है। बज़ाहिर मस्जिद में आकर, मेंबर पर आकर, किसी इज्तिमा में जाकर, किसी जलसे में जाकर मोहब्बत की बात करता है, एक कौम की बात करता है, एक वतन की बात करता है, एक नेशन की बात करता है, और भलाई और बेहतरी की बात करता है, लेकिन जब वो उस मजलिस से बाहर जाता है तो फिर आपस में एक दूसरे को लड़ाना शुरू कर देता है। महाजर पंजाबी के दरमियान में, सिंधी बलोची के दरमियान में, बलोची पठान के दरमियान में, बरेलवी देवबंदी के दरमियान में, और हर किस्म के मामलात में जो फसाद मचाया जा सकता है वो उसको मचाने की कोशिश करता है। ये रब्बे ज़ुलजलाल का फरमान है, और फरमाया गया कि वाइज़ा तवल्ला सआफिल अर्द लियुफसिद फीहा, वो ज़मीन में फसाद मचाना शुरू कर देता है। वयुहलिकल हर्स व नस्ल, और वो खेतों को तबाह करना शुरू कर देता है, इंसानी नस्ल को बर्बाद करना शुरू कर देता है। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो फसाद को पसंद नहीं करता। तो गोया उस बंदे के दुश्मन होने की दलील ये है कि जब वो बाइख्तियार हो जाए, बरसर इख्तदार हो जाए, तो वो इंसानी नस्लों को तबाह करना शुरू कर दे, ज़मीन में फसाद मचाना शुरू कर दे। तो अल्लाह फरमाते हैं कि फिर उसकी तकरीर की तरफ मत जाओ, उसके खिताब को मत देखो, उसकी बातों की तरफ ध्यान मत दो, बल्कि असल जो चीज़ देखने की है वो उसका किरदार है, उसका करैक्टर है कि वो कर क्या रहा है, उसका मामला कैसा है। चाहे वो जितना भी कहता रहे कि मैं अवाम का खैरख्वाह हूँ, अवाम को देखना है कि वो अवाम को रिलीफ किस अंदाज में दे रहा है, अवाम की भलाई के लिए क्या कर रहा है, इस एतबार से उसे देखना चाहिए। इसलिए वो शख्स कि जो इंसानी नस्ल में फसाद पैदा करता है,
और इंसानों को आपस में लड़ाने की कोशिश करता है, मोहब्बतों को नफ़रतों में तब्दील करने की कोशिश करता है, तो दरहकीकत उसकी गुफ्तगू, उसकी तकरीरें, उसके खिताबात कितने ही अच्छे और लच्छेदार क्यों ना हों, रब्बे ज़ुल जलाल फरमाते हैं कि वही दरहकीकत तुम्हारा सबसे बुरा दुश्मन है। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, और अल्लाह ताला ये बात सुनने वालों को भी और सुनाने वालों दोनों को बता रहे हैं कि अजीब आदमी है कि अल्लाह की कसम खा खा कर कहता है कि मैं तुम्हारा खैरख्वाह हूँ, और जिस अल्लाह की कसम खाता है वो तो फसाद पसंद नहीं करता और ये तो फसाद मचा रहा है। तो कैसे ये मुमकिन हो सकता है कि फसाद मचाने वाला वो अल्लाह ताला की कसम खाकर लोगों को मुतमईन करने में कामयाब हो जाए? इस एतबार से जो शख्स भी फसाद मचाता है, चाहे वो ज़हनी खलफिशार की सूरत में हो, इंसानों की बाहमी नफ़रतों की सूरत में हो, या इंसानी ज़िंदगी को तंग करने और मजबूर करने की सूरत में हो, इन अफराद के किरदार को देखना चाहिए, उनकी तकरीरों को नहीं सुनना चाहिए, या महज उनके बयानात को देखकर ये नहीं समझ लेना चाहिए कि ये हमारे खैरख्वाह हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़े वाज़े अंदाज़ में हमारी रहनुमाई कर दी है। और फिर एक और बात, वइज़ा क़ील लहू इत्तक़िल्लाह, और जब ऐसे फसादी आदमी को, इंसानों की ज़िंदगी को परेशान करने वाले फ़र्द को कहा जाता है कि भाई कुछ तो अल्लाह का खौफ करो, कुछ तो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, तो फिर क्या करता है वो? अख़ज़तुल इज़्ज़तु बिल इस्म, वो फिर अपने नाम, अपने मकाम और अपनी इज्जत को बुनियाद बनाकर गुस्से में आ जाता है और उस गुनाह पर मजीद जम जाता है। वो ये कहने लगता है कि तुम मुझे समझाते हो, मैं इस इलाके का आलिम हूँ, मैं इस इलाके का फ़कीह हूँ, मैं इस मस्जिद का ख़तीब हूँ, मैं इस गद्दी नशीनी का जो वारिस हूँ, मैं यहाँ का पीर हूँ, मैं यहाँ का DC और AC हूँ, मैं यहाँ का जनरल हूँ, मैं अपनी जमात का अमीर हूँ, मैं अपने इदारे का सरबराह हूँ। ये तमाम किरदार हर एक फ़र्द के जहन में आ सकते हैं। जब भी किसी ऐसे फ़र्द को उसकी ग़लती की तरफ निशानदही की जाए और कहा जाए कि भाई तुम ये गलत कर रहे हो, आपका ये काम इंसानों के लिए बेहतर नहीं है, कानून की खिलाफ वर्जी है, आईन की खिलाफ वर्जी है, इंसान दोस्ती के खिलाफ है, शरीयत के खिलाफ है, अल्लाह को पसंद नहीं है, तो वो अपने मकाम और मर्तबे का हवाला देकर कहता है कि मुझे समझाते हो, और इसकी बुनियाद पर वो अपने गलत काम को छोड़ने के बजाय उसमें मजीद जम जाता है और उसमें मजीद आगे बढ़ना शुरू कर देता है। सामने मोहतरम, आप गौर कीजिए, अपने दिल में झांक कर, अपने आसपास के माहौल में देखकर, क्या हम पाकिस्तान के रहने वाले और उम्मत इस्लामिया में एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो इस मरज़ में मुब्तला नहीं हो चुके कि मुझसे जब कोई शख्स कहता है कि भाई आपके अंदर ये वाली चीज़ जो है इसको आप दूर करें, तो मुझे मेरा मकाम रोक देता है, मैं गुस्से में आ जाता हूँ और उसकी बिना पर बताने वाले से नाराज़ हो जाता हूँ और कहता है तुम मुझे बताते हो, मुझे समझाते हो, और अपने उस गुनाह को छोड़ने के बजाय उसमें मज़ीद ढिटाई इख्तियार करना शुरू कर देता हूँ। और हम अपने मुल्क में यकीनन इसी फसाद का शिकार हैं आजकल, वो चाहे एक आम आदमी हो, चाहे वो मुल्क का सरबरा हो, वज़ीर आज़म हो या सदर हो, जनरल हो या कोई और फ़र्द हो, किसी जमात का लीडर हो, किसी इदारे का सरबरा हो, किसी मस्जिद और मेहराब का वारिस हो, तमाम लोगों की तरफ रब्बे ज़ुल जलाल ने ये इशारा फरमाया है कि जब उसे कहा जाता है कि इत्तक़िल्लाह, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, ये काम मत करो, ये बातें मत करो, अल्लाह के बंदों को तकलीफ़ मत पहुंचाओ, तो वो उसे उसका मकाम, उसकी इज़्ज़त, उसका रुतबा, उसका दर्जा, वो उसके रास्ते में रुकावट बन जाता है और उसको बुनियाद पर वो गुस्से में आ जाता है। अल्लाह फरमाते हैं कि फ़हस्बुहु जहन्नम, बस उसके लिए तो जहन्नम ही काफ़ी है, अब इसका इलाज कोई नहीं किया जा सकता, क्योंकि जिसको बता दिया जाए बार बार कि ये कानून की खिलाफ वर्जी है, यह अखलाकियात के ख़िलाफ़ है, ये मुल्क की बेहतरी में नहीं है, इससे अवाम परेशान हो रहे हैं, लेकिन वो बिल्कुल उसी रास्ते पर मुसलसल भागता चला जाए और जुल्म पर जुल्म मज़ीद बढ़ाता चला जाए और फिर भी ये कहता चला जाए कि मैं तो खैरख्वाह हूँ और मैं तो अवाम का भला चाहता हूँ, तो अल्लाह फरमाते हैं कि बस उसका इलाज तो सिर्फ जहन्नम है और कुछ नहीं है, उसका इलाज तुम नहीं कर सकते, उसका इलाज हम करेंगे।
وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ, اور یہ ٹھکانہ جو جہنم کا ہے یہ بہت ہی برا ہے. اس کے مقابلے میں ایک دوسرا کردار بھی بیان کیا گیا. اللہ فرماتے ہیں کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, اور لوگوں میں سے ایک کردار ایسا بھی ہے کہ جو اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنی جان تک اس کے حوالے کر دیتا ہے, قربان کر دیتا ہے اپنے آپ کو, اور کہتا ہے کہ اللہ میں کچھ نہیں, میرا ارادہ کچھ نہیں, میری مرضی کچھ نہیں, میرا رتبہ کچھ نہیں, میرا فیصلہ کچھ نہیں, میرا فیصلہ وہی ہے جو تیرا فیصلہ ہے, میرا ارادہ وہی ہے جو تیرا ارادہ ہے, اور میرا مقام اور میرا راستہ وہی ہے کہ جو تو نے متعین کیا, جو تو نے مقرر کیا, کیونکہ میں تو صرف تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں, تجھے خوش کرنا چاہتا ہوں. وہ اپنے اللہ کی رضا کے لیے اپنا سب کچھ نچھاور کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کو پسندیدہ ہیں. واللہ رؤوف بالعباد, اور اللہ تو اپنے بندوں پر بڑا شفیق ہے, بڑا مہربان ہے, بڑا کرم نواز ہے. اللہ رب العزت وہ تو مہربانی کرنا چاہتا ہے. پھر فرمایا تیسری بات آج کی آیات کی, اور فرمایا گیا رب ذوالجلال کی طرف سے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو اسلام میں, سلامتی میں, ایمان میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یہاں میں آپ سے ایک خاص بات کہنا چاہتا ہوں اس آیت کو پورا کرنے کے بعد. اللہ فرمائے تھے کہ ایمان والو اسلام میں اور دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, اور شیطان کے قدموں پر مت چلو. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. پورے کے پورے داخل ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا بڑا آسان مطلب یہ ہے کہ رب ذوالجلال پورے انسان کو اپنے تمام رویوں کے ساتھ ایک اچھا انسان دیکھنا چاہتا ہے. ہماری دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. ہماری دنیا میں کہا جاتا ہے کہ یار یہ پروفیسر تو بہت اچھا ہے, پڑھاتا بھی بہت اچھا ہے, لیکن ہے بڑا کمینہ آدمی, بہت برا آدمی ہے, معاملات میں اچھا نہیں ہے. یہ امام تو بہت اچھا ہے, لیکن ہے بڑا فضول آدمی, اپنے وعدے کو پورا نہیں کرتا. اور یہ ڈاکٹر تو بہت اچھا ہے, لیکن بس ڈاکٹر کا نام ہے, باقی تو ڈاکو ہے, لوگوں کی جیب پر اس کی نظر رہتی ہے. اس اعتبار سے تمام کرداروں کو اپنے سامنے رکھا جائے تو ہم نے اپنی شخصیت کو مختلف سانچوں میں اور مختلف خانوں میں تقسیم کر رکھا ہے, اور میں ایک مقام پر اچھا ہوں اور دوسرے مقام پر برا ہوں. اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں تو اپنے پڑوسیوں کے لیے اچھا نہیں ہوں, اپنے دفتر میں اچھا ہوں اور اپنے دفتر سے باہر کے لوگوں کے لیے اچھا نہیں ہوں, مسجد میں آ کر اچھا ہوں, مسجد سے باہر اچھا نہیں ہوں, دفتر میں جب تک میری نگرانی کی جا رہی ہے میں اچھا ہوں, نگرانی جیسے ختم ہو جائے تو میں اچھا نہیں ہو جاتا. اپنے ظاہری لباس کے اعتبار سے بہت اچھا ہوں, لیکن اندر میں نے حسد اور کینے کا گند بھر رکھا ہے. اپنے مکان اور اپنی گاڑی کے اعتبار سے بہت صاف ستھرا ہوں, لیکن اپنے بیہیویئرز اور اپنے معاملات کے اعتبار سے انتہائی بدصورت انسان ہوں کہ لوگ میرے قریب آنا پسند نہیں کرتے. اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ لوگو ہم تو تمہیں ایک مکمل اور بہترین کامل اچھا انسان جاننا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم مسجد میں بھی اچھے ہو اور مسجد کے باہر بھی اچھے رہو, گھر والوں سے بھی اچھا برتاؤ کرو, پڑوسیوں سے بھی اچھا برتاؤ کرو, دفتر کے لوگوں سے بھی اچھا برتاؤ کرو, اور اپنے ملک کے رہنے والے عوام سے بھی اچھا برتاؤ کرو, حتیٰ کہ جانوروں سے بھی اچھا برتاؤ کرو, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کی نباتات سے بھی اچھا برتاؤ کرو. اللہ تعالیٰ تو ہمیں ایک کامل پرفیکٹ انسان دیکھنا چاہتے ہیں, خانوں میں بٹا ہوا کہ اس خانے میں تو بہت اچھا ہوں اور اس خانے میں میں اچھا نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند نہیں کرتا, اور حقیقت یہ ہے کہ اگر انسان خود غور کرے تو خود انسان بھی یہ بات پسند نہیں کرتا. میں نے پورا لباس بہت صاف ستھرا پہن رکھا ہو, لیکن اس لباس کا ایک بازو گندگی سے بھرا ہوا ہو, تو میں کبھی بھی اس گندے بازو کے ساتھ مجلس میں آنا پسند نہیں کروں گا. حالانکہ پورا لباس باقی درست ہے, صرف ایک بازو یا بازو کے ایک کونا وہ اگر خراب ہو تو میں پوری کوشش کروں گا کہ میں اس کو دھو کر صاف ستھرا کر کے پورے لباس کو صاف بنا کر لوگوں کے سامنے آؤں, کیونکہ لوگوں نے تو مجھے پورے انداز میں دیکھنا ہے. جس طرح لوگ میرے پورے لباس کو دیکھتے ہیں, میرے پورے جسم کو دیکھتے ہیں, اسی طرح لوگ میرے پورے کردار کو دیکھتے ہیں. میری صرف باتیں نہیں سنتے, دفتر میں بیٹھی ہوئی کرسی پر مجھے سجا ہوا نہیں دیکھتے,
वो उस कुर्सी पर किए जाने वाले फैसलों को भी देखते हैं। अपने दरवाजे पर एक बड़ी खूबसूरत किस्म की तख्ती सजाकर एक दरबान बिठाकर कोई आदमी अपनी इज्जत नहीं कमा सकता। इज्जत उस वक्त कमाई जाती है कि जब उसके दफ्तर में कोई आदमी जाए और उसका काम जब पूरा हो जाए, सलीके से वो बाहर निकले तो कहें कि वाह क्या अच्छा आदमी है, क्या अच्छा ऑफिसर है, कि अल्लाह ने इज्जत भी दे रखी है और इंसान भी अच्छा बना रखा है। और घर जाने के बाद तक और जब भी उसे याद करे वो उसके लिए अच्छे कलिमात अदा करे, उसके लिए दुआएं करे कि क्या अच्छा आदमी है। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ए लोगो, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। आधे, चौथाई, एक तिहाई, दो तिहाई, इस किस्म का इस्लाम अल्लाह को पसंद नहीं है कि मस्जिद में नमाजें लंबी पढ़ते हो और बाहर जाकर लोगों की जेब काटते हो, लोगों के साथ दगाबाजी करते हो, फरेब करते हो, झूठ बोलते हो। अल्लाह को ऐसे लोग पसंद नहीं है क्योंकि ये मुनाफिकत है और अल्लाह रब्बुल इज्जत कुफर से ज़्यादा मुनाफिकत को नापसंद करता है, कुफर से ज़्यादा मुनाफिकत को नापसंद करता है। और इसी वजह से रब्बे ज़ुल जलाल ने ये बात फरमाई कि वला तत्तबियु खुतवात शैतान, ए लोगो शैतान के कदमों पर मत चलो, इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन। अल्लाह ने फरमाया कि वो तुम्हारा बहुत खुला दुश्मन है। आखिरी बात कही जा रही है, फ़ैन ज़लल तुम मिन बादि मा जाअतकुमुल बय्यिनात फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। ए लोगो, जब हमारी खुली वाज़े नुमाया बेहतरीन बातें तुम्हारी समझ में आ जाएं, तुम्हारे सामने बयान कर दी जाएं, उसके बाद भी अगर तुम किसी लग्ज़िश में मुब्तला हो जाते हो तो जान लो कि अल्लाह गालिब भी है और अल्लाह दानाई और हिकमत वाला भी है। और फिर कहा कि हल यंज़ुरून इल्ला अन यातियहुमुल्लाहु फी ज़ुलालिम मिनल ग़मामी वल मलाइकतु वक़ुदियल अम्र। अल्लाह ने यहाँ बड़े दुख के अंदाज में और बड़े जलाल के अंदाज में दोनों कैफियतें इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हमें महसूस की जा हम कर सकते हैं या की जा सकती हैं कि अल्लाह फरमाते हैं कि मैं अपनी बातें बहुत खोल खोल कर वाज़े अंदाज में बयान कर रहा हूँ, इसके बावजूद भी ये लोग अपने आप को बदल नहीं रहे। क्या ये इस बात के इंतज़ार कर रहे हैं कि अल्लाह ताला खुद बादलों की सूरत में अपने साथ फरिश्तों की एक फौज लेके आ जाए और फैसला कर डाले कि अब मैंने इसको तबाह करना है? क्या ये उस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं? वाइलल्लाही तुरजाउल उमूर, और सारे मामलात अपने अंजाम के अतबार से तो अल्लाह की तरफ ही लौटाए जाएंगे। ये इस बात की तरफ इशारा है कि ए लोगों, दुनिया में कितना भी भाग लो, कितना भी फसाद मचा लो, जितना मर्जी इंसानों को धोखा दे लो, बिलाखिर लौट के तो तुमने भी मेरे पास आना है और तुम्हारे आमाल भी मेरे ही सामने पेश किए जाना है। ये उसी तरह की धमकी है कि कोई बच्चा अपने घर से नाराज़ होकर निकले और कहे कि अब मैं घर पे नहीं आऊँगा, और उसकी माँ उससे कहे कि बच्चों घर से तो जा रहे हो लेकिन लौट के तुम्हें यहीं पर आना पड़ेगा, जब आओगे ना तो फिर मैं तुम्हें बताऊँगा कि तुम क्या करके गए थे और कैसे करके गए थे। अल्लाह भी हमसे यही कह रहा है कि क्या जनाब, कहाँ तक भागोगे, कब तक भागोगे, कब तक मुझे और मेरे बंदों को फरेब दोगे, बिलाखिर लौट के तो मेरे पास ही आना है, फिर तो मैं ख़बर दूंगा कि तुम क्या करते थे और मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ। इसलिए अल्लाह के बंदो, हम सब इस बात पर गौर करने के लिए यहाँ मस्जिद में जमा हुए हैं कि अल्लाह के कलाम को सुने और इससे पहले कि उसके आखिरी फैसले आ जाएँ कि जिसके बाद तौबा के दरवाजे बंद हो जाते हैं, अपने किरदार को, अपने रवैयों को तब्दील करने की कोशिश करें। अकूल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम।